सभी दोस्तों का हमारे फेसबुक पेज पर एक बार फिर स्वागत करते हैं। आज आपके लिए लेकर आए हैं अलग अलग कंपनी के 2001 से लेकर 2007 मॉडल तक के एक्सकैवेटर। ये टोटल 11 मशीनें हैं जो अलग अलग कंपनी की हैं। ये सभी मशीनें चालू हालत में हैं। आपको ये सभी मशीनें स्क्रैप रेट में एक साथ मिल सकती हैं। इन मशीनों का मूल्य 1 करोड़ रुपए है। हल्के फुल्के मेंटेनेंस के बाद आप इन मशीनों को अच्छे दाम में बेचकर अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए हमारे दिए गए नंबरों पर संपर्क करें और अच्छी डील्स के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें और वीडियो को लाइक शेयर करके कमेंट में अपनी राय जरूर दें। धन्यवाद।